देशाच्या संरक्षण सामर्थ्याचे प्रतीक असलेले स्वदेशी बनावटीचे तेजस एम के वन ए या लढाऊ विमानाच्या मॅन्युफॅक्चरिंग लाईनचा लोकार्पण सोहळा नाशिकच्या एचलमध्ये संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह यांच्या उपस्थितीत पार पडला तेजस एम के वन ए ची झेप म्हणजे भारताच्या आत्मनिर्भरतेचे प्रतीक असल्याचं प्रतिपादन संरक्षण मंत्री सिंह यांनी केलं आज हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स द्वारा निर्मित लाईट एअरक्राफ्ट मार्क वन ए तेजस की थर्ड प्रोडक्शन लाइन का उद्घाटन हो रहा है इसके साथ ही एच टी टी एयरक्राफ्ट की सेकंड प्रोडक्शन लाइन का भी उद्घाटन हुआ है इन दोनों प्रोजेक्ट्स को देश को समर्पित करते हुए मैं कहना चाहूंगा मुझे बेहद खुशी हुई है मैं को और इस प्रोजेक्ट से जुड़े हुए हर व्यक्ति को मैं हृदय से बधाई देता हूं और मुझे इस बात की खुशी है कि इस अवसर पर मुझे नासिक की इस पवित्र भूमि पर आने का एक अवसर प्राप्त हुआ है नासिक का जहां तक प्रश्न है नासिक की धरती अपने आप में बहुत ही हिस्टोरिकल है ऐतिहासिक है नासिक के त्रमगेश्वर में भगवान शिव का विराजते हैं जहां भगवान शिव त्रयंबक के रूप में हमें यह सिखाते हैं कि सृष्टि की रचना पालन और संघार तीनों एक ही दिव्य चेतना से उत्पन्न होते हैं यही कारण है कि यहां आकर ऐसा लगता है जैसे मैं किसी दिव्य भूमि पर आ गया हालांकि साथियों नासिक यह भूमि केवल आस्था की नहीं श्रद्धा की ही नहीं है बल्कि सेल्फ रिलायंट और कैपेबिलिटी का भी यह प्रतीक बन चुकी है यहां एक और आस्था है तो वही दूसरी ओर इसी नासिक की धरती पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का एक गौरवशाली कैंपस भी राष्ट्र की रक्षा शक्ति का वो सिंबलाइज करता है यानी उसका प्रतीक बनकर खड़ा है और आज जब मैंने नासिक डिवीजन में तैयार किए गए सुखोई थर्टी एलसीए और एस टी टी फोर्टी विमानों की उड़ान देखी तो मेरा सीना गर्व से चौड़ा हो गया उनकी उड़ान रक्षा क्षेत्र में भारत की मैं मानता हूं मैं इस रूप में देख रहा था यह भारत की आत्मनिर्भरता की उड़ान है यह भारत के सेल्फ रिलायंस की एक फ्लाइंग है साथियों नासिक में स्थित अशियल का भी अपना एक बहुत ही गोल्डन हिस्ट्री है स्वर्णिम इतिहास है कभी यहां मिग 21 और मिग ट्वेंट एट ट्वेंटी एट सेवन जैसे दिग्गज फाइटर जेट्स का निर्माण और ओवरहाल होता था और आज यह संस्थान मॉडर्न सुखोई थर्टी और जेट्स का प्रोडक्शन हाउस बन चुका है पिछले छह दशकों से भी अधिक समय से एचएल नासिक ने भारत की डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को नई ऊंचाइयों तक पहचानों में पहुंचाने में एक स्ट्रांग पिलर की भूमिका निभाई है यशवंतराव चव्हाण यांच्या रूपानं नाशिकच्या ओझर येथे एचएल ची मूर्तमेढ रोवली गेली भारत आणि रशिया यांच्यात झालेल्या करारानुसार एकोणावीसशे चौसष्ट ते एकोणावीसशे पंच्याण्णव या वर्षात तब्बल सहाशे सदुसष्ट मिक ट्वेंटी या लढाऊ विमानाची निर्मिती मध्ये झाली आता एच टी टी चाळीस पाठोपाठ तेजसच्या निर्मितीला देखील प्रारंभ होत असल्यानं पुन्हा एकदा यामुळे एच एलला गतवैभव प्राप्त होणार आहे मनोहर गायकवाड न्यूज नाशिक